दोस्तों, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में चोरी करने का एक अनोखा मामला सामने आया, जहां घर में चोरी करने गया चोर वहीं पर सो गया। जी हां, जब चोर ने सारा सामान चोरी करके समेट लिया तो वहां पड़ रही भीषण गर्मी के कारण वो पसीने से तरबतर हो गया। गर्मी लगी तो उसने घर में लगा हुआ पंखा और एसी चला दिया। कुछ देर के बाद जब एसी से ठंडी हवा लगने लगी और कमरे का तापमान ठंडा हो गया तो नशे में होने के कारण चोर को नींद आने लगी, जिसकी वजह से ड्राइंग रूम में ही चोर सो गया। हालांकि जब उसकी सुबह आंख खुली तो खुली की खुली रह गई, क्योंकि सामने पुलिस बैठी थी, जिसको देख चोर बहुत चक्का रह गया। ये पूरी खबर विस्तार से जानिए दोस्तों, काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगती है तो आप लाइक कर सकते हैं, चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं कंचन डोगरा नेगी। देखिए, ये पूरा मामला ना लखनऊ के गाजीपुर थाना क्षेत्र के इंदिरा नगर के सेक्टर 20 का है, जहाँ पेशे से सरकारी डॉक्टर सुनील पांडे, जो कि अभी बनारस में कार्यरत है, उनके घर चोर ने चोरी करने के लिए पूरी तैयारी कर रखी थी। काफ़ी दिनों से उनका घर बंद पड़ा हुआ था, साथ ही घर की लाइटें, दरवाजे और खिड़कियां भी बंद पड़ी हुई थी। चोर को रेकी करके पता चला था कि भाई घर में कोई नहीं रहता है। इसी वजह से उसने घर में चोरी करने की पूरी फुल प्लान योजना बनाई और रात में जा घुसा घर में। जानकारी के मुताबिक चोर ने सबसे पहले डॉक्टर सुशील पांडे के घर में मौजूदा कुछ नकदी, जेवरात, जिन पर उसने हाथ साफ किया। फिर इसके बाद वो घर का सारा सामान, जिसमें गैस सिलेंडर, टुल्लू पंप, गीज़र, वॉश बेसिन, वॉशिंग मशीन और इन्वर्टर की बैटरी तक उसने खोल ली। लेकिन चोर नशे में धुत था, उसने स्मैक का नशा कर रखा था। जब उसे झपकी आने लगी तो उसने पंखा ऑन कर दिया, पंखे के साथ साथ एसी भी चला दिया। ठंडी हवा निकली तो नशे में चोर ड्राइंग रूम में ही तकिया लगाकर सो गया। साथ ही टी शर्ट भी उसने उतार दी अपनी। अब ठंडी हवा लग रही थी, बेहोशी वाली नींद आ गई। इधर जैसे ही सुबह हुई तो आसपास के लोगों ने देखा कि भाई डॉक्टर साहब का घर का दरवाज़ा खुला हुआ है। तो लोगों ने उन्हें फ़ोन करा और कहा कि आप बनारस से वापस लौट आए हैं क्या। डॉक्टर ने बताया कि वो अभी बनारस में ही हैं और घर पर नहीं है। फिर लोगों ने उन्हें बताया कि उनके घर का दरवाज़ा खुला हुआ है। डॉक्टर और पड़ोसी समझ गए कि घर में चोर घुस गया है। रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन के पदाधिकारियों ने इसकी सूचना गाजीपुर पुलिस को दी, जिसके बाद पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने घर के अंदर देखा कि एक व्यक्ति एसी और पंखा चलाकर मस्त सोया हुआ है। लखनऊ पुलिस भी सो रहे चोर को तंग नहीं करती है, पास में जाकर बैठ जाती है। और जब चोर की आंख खुली तो वो पुलिस को देखकर हक्का बक्का रह गया। फिर पुलिस ने चोर को जेल की हवा खिलाने के लिए अपने साथ गाजीपुर थाने ले गई और उसे हवालात में डाल दिया। वहीं आपको बताएं कि गाजीपुर थाने की पुलिस ने आगे बताया है कि भाई चोर का नाम कपिल कश्यप है, ये सीतापुर का रहने वाला है। चोर के खिलाफ पूर्व में भी चोरी के 6 मुकदमे दर्ज हैं, साथ ही उसे नशे की लत भी है। फिलहाल पुलिस ने चोर को चोरी की धाराओं में अभियोग पंजीकृत कर गिरफ्तार कर लिया है और आगे की कार्रवाई अब आगे की जा रही है। कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों, ये खबर आपको कैसी लगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। जय हिंद।